Hello everyone, welcome back. My name is Keoladeo and today I am in Bharatpur Bird Sanctuary. So this place has been in my to-do list for quite some time now. Finally I am here. Quite a view. If you see that little mountainous part, that is boundary of this Bharatpur Keoladeo National Park. So this Bharatpur Bird Sanctuary came into existence 250 years back when Raja Surajmal was the king of Bharatpur. This is all Bharatpur Bird Sanctuary, also called as the Keoladeo National Park. Keoladeo basically is the temple which is located at the center of this bird sanctuary. This is the temple here. This is approximately 5.5 kilometers from the entry main gate. From the main gate only you can rent a bicycle. You get a bicycle for 150 and the normal bike is for 100 rupees. This is the entry. This is the check post. यहाँ पे हमें ticket and cycle का ticket check करना है. So guys, this here is a pond heron. This is the smallest breed of heron there is. I'll try to go near it. So guys, there is a couple of cirrus cranes here. They have a very loud call. तो जैसे आप यहाँ पे मेन मंदिर में आएंगे अंदर, आपको एक साइड में यहाँ पे इंस्क्राइब स्टोन्स दिखते हैं. तो बेसिकली यहाँ पे थोड़ा लिखा है कि बर्थ कैसे हुआ है घाना का. जैसे मैंने आपको बताया, केओलादेओ घाना नेशनल पार्क का नाम है इसका. तो स्टार्ट इसका हुआ था 18th सेंचुरी में. महाराजा सूरजमल ने स्टार्ट किया था 2 पर्पसेस के लिए, टू प्रिवेंट फ्लड्स एंड ऑल्सो एज अ वाटर रिजर्वायर फॉर एग्रीकल्चर पर्पस. उसके बाद 1850 में इसको मॉडिफाई करके कैनाल्स वगैरह बना के देखिए इसको डक शूट रिजर्व बनाया गया. यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑल्सो देयर इज़ अ रिकॉर्ड ऑफ व्हेन पीपल हैव विजिटेड है. तो जहाँ तक का रिकॉर्ड है 1902 से स्टार्ट है.
फर्स्ट शूट ऑफ वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन। देखो अंग्रेज आए थे सबसे पहले, हर जगह अंग्रेज पहुंचे रहते हैं हमसे पहले। फिर आप देख सकते हैं पूरा है ये रिकॉर्ड यहाँ पे 39, 43। बर्थडे मनाने भी कोई आ रखा है 1947 में। फिर लास्ट ये 1964 तक का है, जिसमें हमारे चौधरी साहब आए हैं, जनरल चौधरी साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। तो ये भी आप ज़रूर देखें, आपको पता चलेगा कि कहाँ से एक चीज़ स्टार्ट हुई है और कहाँ तक आ गई है। इस एरिया में दिखते हैं हम लोग 5:30 पर कॉल करेंगे। अच्छा, मेरे को तो 41 ईयर्स हो गया इसमें। अच्छा यहीं पे सारा साइबेरियन ट्रेन में से पास दिखा दे। अरे वाह, यहाँ पे अंदर ही मिले हैं सर। यहाँ क्या बैठे कर रहे हो अंकल जी अंदर? टूरिस्ट गया हुआ मेरा, वो सामने आ रहा। अच्छा, लिटिल वॉक गया हुआ। ओके ओके ओके। तो इसके अंदर हम नहीं जाते ना ट्रैकिंग में, इसकी वजह से। इसके अंदर हम जा सकते हैं ना पब्लिक तो? हाँ। हेलो, आर यू एबल टू स्पॉट एनीथिंग? Half kilometer end of this road. Okay. And began another little road is very beautiful. All but right. I don't think on the bike if you can do it. Maybe yes. How far ahead? On the right. And there is a map. Okay, there's a map there. Yes, there is a map. This and go back with this. I think is a very nice trip. This is to inform all that there is a movement of leopard in the park, so please no further movement at this point. आगे से वन संशक वन सजीव भरतपुर। Let's check out this map. Oh wow, ये रोड कहीं जा रही है भाई। You are here. So we are here. Okay. यहाँ से हम पूरा अभी इस वाली रोड पे आए हैं। ओके, तो ये रोड है बेसिकली जो यहाँ जा रही है, फिर ऐसे घूम के बाहर आ जाएगी। हेलो, सो आई जस्ट वांटेड टू शो यू दिस प्लेस दैट आई हैव बीन सिटिंग एट फॉर एन आवर और सो नाउ, बिकॉज फर्स्टली इट इज़ वेरी hot today, it's very sunny. Secondly, there is this blue heron which is hunting. Thirdly, there is a nilgai or blue cow which is watching me for some time now. There's one more there, so quite a nice place. I got my bicycle and a very small little hidden spot. See, so if I sit here, I am invisible to the birds who are coming out from here, and somewhat invisible to the other species also, because I am wearing all camouflage, including the loop. Some of the ducks are sitting here, and there is also a pond here on. This is the pond here on, and these are the ducks here. We are standing on the watchtower of Keoladeo in Bharatpur Bird Sanctuary. अगर आपको वहाँ दिख रहा है, there is a couple of black neck stork. It is a Sri Lankan bird. तो यहाँ पे भी है, एंड मैं भी पूछ रहा था तो पूरे इस पार्क में एक ही पेयर है ये। उसको मछली को ढूंढेगा, पानी के सांप खाएगा, वाटर स्नेक खाता है, कूक खाता है, मोर खाता है, इत्यादि खाता है।
तो आई वॉज क्लिकिंग दिस बर्ड गाइस, और ये देखो मेरे आसपास ही आ गई, अभी इतनी पास आ गई है कि मेरा लेंस किसकी क्लिक नहीं कर पा रहा है। दिस इज अ फनी बर्ड। ये भरतपुर फॉरेस्ट लॉज भी है, ये बेसिकली इसके अंदर है, मेन गेट से अंदर है, कोर गेट वाले से बाहर है। तो यहाँ भी आप आ सकते हो, बुक कर सकते हो ऑनलाइन, और इसका अराउंड टैरिफ 4000 पर नाइट रहता है। तो बट इसमें अभी रेनोवेशन चल रहा है, तो इट विल बी कम्प्लीटेड बाय नेक्स्ट मंथ। गाइस यू कैन सी हियर द टोटल इन्फ्लक्स ऑफ टूरिस्ट। देखिए स्टूडेंट, नंबर ऑफ टूरिस्ट टोटल देखते हैं हम, तो 94,000 2021 में आया, 21-22 में। लास्ट ईयर 1,58,000 भी आए 2018-19 में, प्री कोरोना।